हेलो गाइस, मैं आपको आज दो चीज़ बताने वाली हूँ जो आपके फ़ायदे के लिए और आपके स्वास्थ्य के लिए फ़ायदा रहेगा। मैंने गाइस आपको पहली वीडियो में शायद बादाम खाने के लिए कहा था, आपने ट्राई नहीं किया होगा। आकाश में को आपको दो चीज़ और बताने वाली हूँ, फ़ायदे के लिए बहुत मस्त रहेगा। आपको गाइस टेस्ट करना है, शायद लहसुन को मिक्स करके एक इतनी छोटी सी चम्मच में, आपके पास जितनी भी बड़ी चम्मच है वो ले लो, लेकिन चमचा मत लेना। लेकिन चम्मच में लहसुन लेके उसमें शहद डाल के खा लेना, उससे आपको थोड़ा सा फ़ायदा मिलेगा। ओके गाइस, देखो चीज़, आपका अगर मोटापन ज़्यादा है, आपका वैसे का मोटापन ही ज़्यादा है, तो गाइस आपको पानी, एक गिलास पानी के अंदर शहद डाल के तो डेली पियो, उसे मिक्स करके ना डेली पियो, डेली आप पतले हो जाओगे जैसे कि मैं हो गई हूँ। बाय गाइस, मेरी मम्मा आ गई, बाय बाय।